हे गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे थे राजदरी की तरफ और आगे मिलते हैं आपसे जब कहीं अच्छा व्यू मिलता है तब। तो सूत्रों के अनुसार मालूम चला है कि राजदरी वाटरफॉल में नहाने नहीं दिया जा रहा है। उसकी वजह से जो लोग नहाने के लिए गए थे वहाँ पे, वो यहीं पे एक छोटी सी नदी है, यहीं पे वो लोग नहा धो रहे हैं और इतना लोग गंदा कर दिए हैं पहाड़ के साइड कि वहाँ बनाने और खाने भी नहीं दे रहे हैं। अब यहीं पे सब नहा खा रहा है, अपने कार में बैठ के खा पी रहा है। ऐसे ही प्लीज पहाड़ों पे कभी गंदा ना करे कहीं भी। कुछ बनाए खाए, फिर अपने सब प्लास्टिक को एक थैले ले ले, उसके अंदर सब सामान अपना गंदा कूड़ा रख ले। अच्छा, कहाँ पे चले? फिर मिलते हैं आपसे ऑन द वे। अच्छा, गाजीपुर से है। चैनल नेम लगाए थे, मैं पूछा नहीं, पूरा माउंट लगाए हुए थे ना। अच्छा, पावर बैंक में क्या? अच्छा, सिर्फ सोलो आ रहे हैं क्या वहाँ से? अच्छा, गाजीपुर से ही आ रहे हैं तो इधर घूमने के लिए या फिर? अच्छा, सोलो। नंबर कहाँ का है भैया कि? अच्छा, वहाँ से गाड़ी मतलब इम्पोर्ट करा दिया है। चलिए फिर। अच्छा, नहीं है यहाँ पे तो है ये है। फिर लखनिया दरी है, फिर आपका राजदरी दरी है, लतीफ सा है। अभी तो आप लखनिया दरी जा रहे हैं ना? किस नाम से बताया? मैं सुन नहीं पाया आपका। अच्छा, अनिल। चलिए फिर। Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause like I'm taking, don't wanna be alone, but I'm not super strong. I'm looking for somebody.
यही है। भाई कितने नहीं जाएगी? अच्छा, थैंक यू अंकल। तो यहाँ पे अंदर जाने का टिकट लग रहा है पर पर्सन 60 रुपीज़ है। हम लोग 2 लोग हैं तो 120 रुपये हुआ। फाइनली आई रीच्ड राजदरी एंड देवदरी। तो हम लोग अंदर जा रहे हैं, आपसे मिलते हैं। आएंगे, गंदा है पूरा भैया। हाँ ये होगा ना, इसलिए फाइल नहीं रखते हैं। नहीं तो हम क्या करेंगे मालूम, भैया को कॉल कर देंगे, वो कर देगा। Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. I'll be. तो गाइज आगे का हम लोग कंटिन्यू नहीं कर पाए क्योंकि गोप्रो का बैटरी ख़त्म हो चुका था। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन कीप वॉचिंग, कीप सपोर्ट।